the action. भाई मैंने इंट्रो तो वीडियो जान सारे को भाया झकास होती तो चलते ए फुल वीडियो देखिए। रास्ता लंबा अच्छी आउ एंजॉय करवा। रास्ता भाई बहुत लंबा अच्छी गोटे सर्टकट रास्ता अच्छी सर्टकट मारिदेव आम सांगे भाई। आज मोर रूममेट आना सौरभ कहला भाई जाऊँ मुझे सेठी बुलाया बहुत बढ़िया जगह है नहीं आसी वीडियो बनवाई भल कम आसो। सर्टकट रे बाईपास पहुंची गले भाई। रास्ता बहुत लंबा अच्छी तो मो कैमरा गोटे बैटरी रे काम चलनी आ गोटे बैटरी ए चार्ज कम अच्छी तो गाड़ी रे चार्जिंग पॉइंट अच्छी एटा तो ए लगे चार्ज लगेदवा पहुँच पहुँच चार्ज हो जाइए। टिके साइड करदे गाड़ी ए चाबी ऑन करनी मैं भावुँ चार्ज कम पे होने। दे भाई बैटरी रेडी बैठो। कोइलीगुगर वाटरफॉल जोटा कि बहुत फेमस वाटरफॉल है झारसुगुड़ा अराउंड 50 किलोमीटर पड़ जाव। जस्ट बेलपहाड़ रो राइट साइड गले मिल जीव। क्या हुआ बात कर ले भाई रो मोर फोन आसी धीरे गाड़ी चला। भाई माने झारसुगुड़ा आम विद्यालय नेलु झारसुगुड़ा पौर परिषद म्युनिसिपालिटी कॉर्पोरेशन। I don't really know what comes next. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't see बैटरी वाला टेम्पो देख। something deep inside won't let me quit. ओए Swear that I'm inspired by all सौरभ Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. एटा दीप नदी झारसुगुड़ा भाई। देखो गोटे पिला फोटो उठे बोली कि मांकड़ भाया गछे चढ़ला। हो गया भाई उतर जा। बंदर मत बन। ऐसे क्या पोज दे रहा है रे भाई देखो जो। कर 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 ऐसे ही कर। अरे खींचा नहीं अभी तक। वे सारा का सारा नींबू का पेड़ है। लगाया है किसी ने? हाँ भाई ये साइड रे सबू लेंबू गछ हजार हजार लेंबू गछ लगा है। ओ जगह देखुते भाई माने को भला बोबाल जगह है। व्यू मस्त है ना भाई। मैंने पहुंची जाइछु स्पॉट रे। देखुते को बढ़िया
व्यू। I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. भाई मैंने फाइनाली पहुंची गलु। तो एबे जो भाया खरा होची टाइप रो गरम खरा भाई देखुते झाड़ रे पूरा गाधे सारे एबे झरणा रे गाधेया टाइम अच्छी। सो चलते एबे गाधेबा। बिचरा खसुड़ी पइले सेठी। अबे उधर मत जा, अबे बहुत स्लिप है। स्लिप तो है। I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. भाई मैंने गोटे लोकल भाई ये भेटी जाइछन्ती तांको पचारिया जगह विषय रे। भाई कौन एठार लोकल तमें लोकल तो ये कौन गाधे आस अच्छा घर ये डेली गाधे आम आस 100 किलोमीटर दूर 1 किलोमीटर तो ये कौन ये सेपटे शुणुची माछ अच्छा सेपटे कौन माछ बड़ माछ अच्छा कैमेरा भितर पूरे देखा कि माछ बहुत बाहर भी देखा लेकिन से माछ किए खाते किए खाते पूजा अच्छा पूजा माछ तो कहीं धरती तो सेठी खाइबा पकेले माछ आसती खाइबा पकेले अरुआ चाउल बिस्कुट से दुकान में मिलूँ पाखे ना मुझे शुणी तो से पचार कौन जम्प कर ना कौन जम्प करवा तो ठीक है अच्छा देख गोटे जम्प मारी दर्शक बंधु देखा टे देखो भाई मोर आमर ए पूरा रेडी जम्प करने बाप रे भाई घर ये डेली आसुँच पूरा गाधे पाधे पूरा रेडी हो जाती भाई अभी जो माछ देखिया को चलो देखा माछ को बिस्किट देवा माछ उपरକୁ आसवे सब ये देखो बाप रे आसले पूरा खाइले अरे बाप रे पाखे आसले सबू खाईदे शेष करदे बैग ला है क्या हाँ बैग का है सो फ्रेंड्स वीडियो आपन को केमती लगला कमेंट सेक्शन में निहाती जणांतु आउ वीडियो जदि किसी करेक्शन करियार अच्छी किसी इंप्रूवमेंट करियार अच्छी तो कमेंट सेक्शन में जणांतु सो कीप सपोर्टिंग एंड सब्सक्राइब द चैनल।